गाइस अब हम आपको दिखाते हैं हमारी फैक्ट्री पे किसका काम चल रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं अभी लोअर की कटिंग चल रही है सारी। अभी सारे वर्कर जो है वो लंच पे गए हैं। ये 5 कलर के लोअर होने वाले हैं, क्रश फैब्रिक में होने वाले अल्टीमेट कलर हैं। आपको कलर पसंद आ रहे होंगे। जैसे ही लोअर तैयार हो जाता है मैं आपको दिखाऊंगा। ये सारी कटिंग हो चुकी है, फाइनल टच देना बाकी है, सिलाई बाकी है, एम्ब्रॉयडरी बाकी है। कोई भी स्टिकर का काम नहीं है इसमें, सारी एम्ब्रॉयडरी पे काम होगा, है ना दी भाई? हाँ, सारी एम्ब्रॉयडरी पे काम होगा, कोई भी स्टिकर नहीं है उसमें और बहुत अच्छी फिनिशिंग पे आएगा। बट ये जैसे तैयार होता है वैसे ही फ़ौरन आपके पास भेजा जाएगा। तो ये हमारा कटिंग एरिया है। ये सारा कटिंग यहाँ पे कटिंग होती है, बहुत बड़ी टेबल है, सारा कटिंग होती है। तो हमें आपका बस सपोर्ट चाहिए, हम दोनों भाइयों को, जो कि हमने काम ये स्टार्ट करा है। सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें। गाइस जैसे कि देख सकते हैं हम फैक्ट्री में आ गए हैं और इस लोअर पे चर्चा चल रही है कि ये जो ये पट्टी है ये डलेगी कि नहीं डलेगी। ये हमारे भाई साहब ये बताएंगे कुछ एक्सपेरिमेंट करके कौन सी पट्टी डलेगी कैसी नहीं डलेगी। लोअर के जो कलर हैं ये मैं आपको दिखाऊं, बहुत अल्टीमेट कलर ये होने वाले लोअर के। सारे कलर ही अमेजिंग है। एक बार में इसकी डिमांड आएगी। क्रश फैब्रिक में ये लोअर रहने वाला है। मैं आपको लोअर की पूरी वो दिखाऊं, लोअर अल्टीमेट रहने वाला है। ये फैक्ट्री है हमारी, ये आप देख सकते हैं। ये भैया दिखाएंगे ये जो पट्टी की जो बहस चल रही है ना दी भाई? पट्टी डल जाएगी आपके हिसाब से? पट्टी मेरे हिसाब से तो पट्टी डल जाएगी, बट अभी ये कारीगर है, ये अभी ट्राई करके दिखा रहा है, हमें एक डेमो दे रहा है। ये भैया हमारे बता रहे हैं ये पट्टी कैसे पड़ेगी उसमें। ये पॉकेट की कटाई हो रही है शायद ना? ये सारी पॉकेट्स बन चुकी है। ये वाला पीस हो गया और जो सफेद वाली तुम्हारी पाइपिंग हो गई। पाइपिंग हो गई। देखो ये ब्लैक वाली अलग से है, ठीक है। ब्लैक वाली मतलब के ये वाली ऊपर- ब्लैक मान लो आप। हाँ, ये ब्लैक मान लो, ये ठीक ब्लैक है? मान लो। ब्लैक वाली के ऊपर पहले आप वाइट वाली पाइपिंग करोगे, जैसे ये कर दी अलग से, ठीक है। फिर उसके ऊपर ये वाला रख दोगे, बस पता ही नहीं पड़ेगा। जब इसमें पता नहीं लग रहा, ये ऊपर से ये आ जाएगा, पता ही नहीं पड़ेगी, आ ही नहीं। वो तो मैंने ये पीस बनाया है ये। हाँ, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं नहीं, नहीं। ये जो बनाया है ना, ये समझ लो ये ब्लैक वाली पट्टी है, ठीक है। इसके नीचे वो ये वाला आ जाएगा ग्रे वाला, इसके नीचे दोबारा उस तरीके से आ जाएगा। और जो तुम चुन्नट बता रहे हो ना, ये वाला ये कपड़े में होता ही है ऐसा। ये ढक जाएगा, खत्म बात। वो तो बात में ये ऐसे हम एक कलर का पीस है हमारा। हाँ ये कलर का, हाँ तो ये कलर का बीच में ही आएगी पट्टी। हाँ, बीच हाँ, में ये वाली तो आएगी। बीच में आएगी पट्टी। बीच में सही है, बिल्कुल हाँ, सही है। पर ये पट्टी बिल्कुल अलग से सिंगल रखी जाएगी ऊपर से। सिंगल से नहीं धरी जाएगी, नहीं नहीं, सिंगल से नहीं रखी जाएगी। ये इसी पट्टी के ऊपर पीछे रखी जाएगी। मतलब ऐसे पीछे, हाँ, मैंने पीछे कच्ची आएगी। कर दी, हाँ। तो पहले हम कच्ची तब करेंगे, तब बाद में पहले जाप चढ़ाई दे लेंगे। हाँ। बाद में लबते चिपके जाएगी, वो लब के बगल ही दे जाएगी पे आप ऐसे लब लगेगी इस पर। नहीं समझ में आ रही तुम्हारी? अरे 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 अरे, ये नदीम भाई सही कह रहे हैं बिल्कुल। भाई साहब, फिर नदीम चुन्नट भाई आएगी। नदीम भाई बिल्कुल नहीं सही कह रहे आएगी हैं। चुन्नट। नहीं, नदीम भाई सही कह रहे हैं। नदीम भाई का कहना ये है, ये वाला फॉर एग्जांपल हमने मान लिया ब्लैक है ये लोअर का कलर है, हाँ लोअर का कलर है। ये जो पट्टी है ना, ये ऊपर से रखी जाएगी। हाँ, ऊपर से रखी ये जाएगी। ऊपर से रखी जाएगी, तो यहाँ पे भी सिलाई आएगी, ये भी सिलाई है, ये भी सिलाई है, ये भी सिलाई है, तो वो पता ही नहीं चलेगा। हमारी दो तो जाएगी सिलाई, हाँ। दो जाएगी, दो जाएगी, दो बस जाएगी। हाँ, ये ऊपर से तो आएगी। आप जो व्हाइट वाली पट्टी जोड़ोगे वो ब्लैक से जोड़ोगे, वो तो ब्लैक तो है जुड़ेगी ना?